सभी भाइयों को राम राम। आज हम वीडियो लेकर आ रहे हैं नंदा डेयरी फार्म से। ये जो आप स्क्रीन पर तस्वीर देख पा रहे हैं, ये गाय कश्मीर के लिए जा रही है। मनीष भाई से बात करेंगे इन्होंने कितने में भेजी है ये गाय। पहले आप ये गाय चेक कर लीजिए, आपको ये गाय कैसी लगी। जो भी इनकी जो गाय है पूरी ऑल ओवर इंडिया में सप्लाई चल रही है। जिस किसी भी किसान भाई को गाय लेनी है वो इनसे संपर्क कर ले, देंगे। इनका जो पता है वो नंदा डेयरी फार्म खन्ना, ऑल ओवर इंडिया में पहुँचाने के लिए पूरी जवाबदारी इनकी है। ट्रांसपोर्ट ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों काम है उनके। मनीष भाई से पूछेंगे बाजी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं 60 लीटर दूध की गाय कश्मीर के लिए जा रही है। ऐसे ही काफ़ी लोग निकल चुके हैं यहाँ से। जिस किसी भी किसान भाई को गाय लेनी हो 60 लीटर वाली गाय का काम देखकर ले सकता है, इनसे संपर्क कर ले।